वाराणसी में नेता प्रतिपक्ष लाल बिहारी यादव का जोरदार स्वागत, संगठन विस्तार एवं सदस्यता अभियान पर जोर। संवाददाता जमील अख्तर, वाराणसी। आगामी विधान परिषद चुनाव की तैयारियों के क्रम में उत्तर प्रदेश विधान परिषद के नेता प्रतिपक्ष लाल बिहारी यादव के वाराणसी आगमन पर समाजवादी अल्पसंख्यक सभा महानगर इकाई की ओर से आलमपुरा स्थित आवास पर भव्य स्वागत एवं अभिनंदन कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम का आयोजन समाजवादी अल्पसंख्यक सभा के महानगर उपाध्यक्ष इम्तियाज अहमद अंसारी के आवास पर किया गया। अपने संबोधन में नेता प्रतिपक्ष लाल बिहारी यादव ने कहा कि वर्तमान सरकार केवल अपने पूंजीपति मित्रों के हित में कार्य कर रही है तथा आम जनता को धर्म और जाति के नाम पर प्रताड़ित किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र एवं संविधान की रक्षा के लिए सभी को एकजुट होकर संघर्ष करना होगा। कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए महानगर अध्यक्ष अल्पसंख्यक सभा मोहम्मद हैदर गुड्डू ने कहा कि बंगाल चुनाव को देखते हुए कार्यकर्ताओं को बेहद सतर्क रहने की आवश्यकता है। उन्होंने आरोप लगाया कि स के नाम पर अल्पसंख्यकों के वोट काटे गए हैं, जिन्हें पुनः जुड़वाने के लिए कार्यकर्ताओं को पूरी ताकत के साथ जुटना होगा। पूर्व महानगर महासचिव लालू यादव ने कहा कि पुलिस का कार्य कानून व्यवस्था को सुदृढ़ करना है। वहीं पूर्व पार्षद एवं पूर्व दक्षिणी विधानसभा अध्यक्ष शमीम अंसारी ने बूथ प्रबंधन को मजबूत करने तथा बड़ी संख्या में छूटे हुए नए मतदाताओं को जोड़ने का आह्वान किया। इस अवसर पर संगठन विस्तार करते हुए मोहम्मद हैदर गुड्डू ने फैसल अहमद को महानगर सचिव मनोनीत किया। साथ ही पूर्व AIMIM यूथ दक्षिणी विधानसभा अध्यक्ष शादाब कौशर ने नेता प्रतिपक्ष लाल बिहारी यादव की उपस्थिति में AIMIM छोड़कर समाजवादी पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। कार्यक्रम का संचालन वरिष्ठ बुनकर नेता मन्नू अंसारी ने किया। कार्यक्रम में प्रमुख रूप से रूबी खान, अब्दुल कलाम आजाद, अजफर गुड्डू मास्टर, जैनुल आबदीन बदू, वसीम अब्बास, शमशीर आलम मंसूरी, नूरुल्लाह, सैफ अहमद, महबूब अली बबलू, शकील अंसारी, सरदार महतो सहित भारी संख्या में क्षेत्रीय जनता एवं कार्यकर्ता उपस्थित रहे। समाजवादी पार्टी में वर्तमान में गांधीवादी नेताओं में आप देखे जाते हैं। सबसे बड़ी बात है कि अल्पसंख्यक सभाओं में भी आपकी विशेषकर उनसे जरूर होगी। तो आज क्या कोई विशेष कार्यक्रम यहाँ बना रहे हैं कि आप लोग बैठे हैं क्या? नहीं, कोई विशेष कार्यक्रम नहीं था। जब भी हम बनारस में रुकते हैं तो हम कहीं न कहीं अपने लोगों के बीच में जा करके 10-20 की ही संख्या में क्यों न हो, उनके बीच में जाके उनकी हालचाल लेना और पार्टी की नीतियों रीतियों के विषय में बात करना, 27 में पार्टी कैसे सरवाइव करेगी, कैसे सरकार बनेगी, इन सारे बिंदुओं पर हम लोग जो है मंथन चिंतन करते रहते हैं। और कोई विशेष कार्यक्रम, नया कोई विशेष कार्यक्रम ऐसा नहीं है। राजनीतिक एंगल के रूप में देखा जा रहा है, कैसे देखते हैं सर? क्या सही में कुछ राजनीतिक एंगल से तोड़ा जा रहा है? देखिए, सरकार तो ये चाहती है कि भारत देश और उत्तर प्रदेश से माइनॉरिटी और यादव दोनों लोग पलायन कर जाते तो फिर हमारे विरोध में कोई खड़ा होने लायक नहीं रहता जो है। तो उनका कितना नुकसान कर दें, कितना क्षति पहुंचा दें जो है, वो कमजोर हो जाए और हमारे सामने सरेंडर कर जाए। लेकिन जो मार्शल कौम होती हैं वह नुकसान चाहे जितना हो जाए, यातनाएं चाहे जितना सह लें, लेकिन वो सरेंडर नहीं करती है। वो ब्लड का सवाल है कि कौन किसका कैसा ब्लड है, उसके हिसाब से वो जो है अपनी रीति बनाता है जो है। कितना वो परेशान कर लें, लेकिन कह दें कि यादव सरेंडर कर जाए, माइनॉरिटी के लोग सरेंडर कर जाएं और उनको वोट देने लगे, उनके पीछे चलने लगे, तो ये संभव नहीं है। उनकी सोच भले हो सकती है लेकिन संभव नहीं। चुनाव आ रहे थे, किन बिंदुओं के मुख्य रूप से अपनी रणनीति बताएं। देखिए, रणनीति का खुलासा नहीं किया जाता। रणनीति जो है आंतरिक होती है, जो है उसका खुलासा जो है नहीं किया जाता है। हाँ, ये है कि हम लोग अपने कार्यकर्ताओं के बदौलत पार्टी के नीतियों और रीतियों का प्रचार प्रसार करते हुए, माननीय अखिलेश यादव जी जब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे तो उनके द्वारा किन किन विभागों में कौन कौन से काम हुए, जब नेताजी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे
तो अल्पसंख्यकों के लिए क्या किया, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने अल्पसंख्यकों के लिए क्या किया, बुनकरों के लिए क्या किया, जो है बिजली में कितनी छूट दी, और जो कामगार समाज है उसके हितों में कितना निर्णय लिया। इन सारी बातों को लेकर के हम लोग जो है शिक्षकों की जो समस्याएं हैं उन समस्याओं के समाधान में कितना जो है योगदान माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का रहा, माननीय जो है नेता श्रद्धेय नेताजी का कितना योगदान रहा, कितने विद्यालयों को ग्रांट पर उन्होंने जूनियर हाई स्कूलों को लिया, कितने जो है मदरसों को ग्रांट पर लिया, कितने संस्कृत विद्यालयों को ग्रांट पर लिया, कितने शिक्षा मित्रों को उन्होंने जो है सहायक अध्यापक बनाया, 2 लाख वित्तविहीन शिक्षकों को मानदेय दिया। इन सब सारे सवालों को लेकर के जो है नेताजी ने नहर की जो है पानी की सिंचाई का जो है लगान जो है माफ कर दिया। जो है इन सारे सवालों को लेकर हम लोग जनता के बीच में जाएंगे और जनता इस समय पूरी तरह से त्रस्त है और इन सारे सवालों को लेकर के हम लोग जाएंगे और समाजवादी पार्टी को स्पष्ट बहुमत की सरकार उत्तर प्रदेश में बनाएगी, ऐसा हम लोगों को विश्वास है। सर 2 दिन पहले अभी पेट्रोल के दाम में काफी बढ़ोतरी की गई है, रसोई गैस में बढ़ोतरी की जा रही है, तमाम चीजों पर जो है धीरे धीरे जो है महंगाई बढ़ती चली जा रही है और आवाज कोई उठाने वाला अगर है भी तो उस पर लाठियां बरसाई जा रही है। तो ऐसे कंडीशन में आपकी पार्टी क्या कदम उठाएगी? ये देखिए, हमारी पार्टी ही तो उत्तर प्रदेश में हर कदम पर लड़ रही है, और कौन लड़ रहा है? और किसी पार्टी का नाम है जो उत्तर प्रदेश में सरकार के हर कदमों पर, उनके गलत कार्यों पर, गलत नीतियों के खिलाफ जो है संघर्ष कर रहा हो, चाहे सदन में हो चाहे सड़क पर हो, हर जो है उनके गलत नीतियों का हम लोग जो है पर लड़ रहे हैं जो है। और जो ये महंगाई दिन प्रतिदिन बढ़ती चली जा रही है, इनकी विदेश नीति का एक खामियाजा है जो हमारे सरकार की, केंद्र की सरकार की जो विदेश नीति है, उस विदेश नीति के तहत जो है यह महंगाई बढ़ती चली जा रही है। जब पेट्रोल और डीजल के दाम जब बढ़ जाते हैं तो हर वस्तु के दाम जो है बढ़ जाएंगे, छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी हर चीज के दाम जो है बढ़ जाएंगे। इसलिए बढ़ जाएंगे कि जो भाड़ा है वो बढ़ जाएगा, जो है कैरियर करने का जो है किराया बढ़ जाएगा और सारी चीज जो है महंगी हो जाएगी जो है। अब इस पर सरकार कितना लगाम लगा पाती है, कितना सफल हो पाती है, मेरे समझ में तो नहीं आ रहा। अभी मैंने भारतीय जनता पार्टी के कुछ बड़े नेताओं का बयान सुन रहा था जो है, तो उनका ये कहना है कि मोटरसाइकिल से मत चलिए, 4 पहिया से मत चलिए, पैदल चलिए, साइकिल पर सवार होइए। तो जब साइकिलें पर सवार होना है तो जनता पूरी तरह से साइकिलें को जो है सवारी मान करके जो है चलेगी जो है, तो फिर कोई मतलब जो है आपका नहीं रह जाएगा जो है। जब यही एक लास्ट विकल्प साइकिलें है, जिसको आप भी बता रहे हैं और जनता जानती भी है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार भी बता रही है कि अंतिम विकल्प साइकिल है, उसी से चलो जो है।